हेलीकॉप्टर खरीदने के लिए हमारी मंथली इनकम कितनी होनी चाहिए जानते हैं। एयरबस H125 हेलीकॉप्टर का प्राइस अराउंड 30 करोड़ रुपए है। इसको लेने के लिए मिनिमम 20% डाउन पेमेंट करना पड़ता है, मतलब 6 करोड़ रुपए। बाकी के 24 करोड़ का अगर आप 10% इंटरेस्ट पर 5 साल के लिए लोन लेते हो तो सिर्फ इंटरेस्ट ही अराउंड 12 करोड़ बन जाता है। टोटल अमाउंट हो गया 36 करोड़ रुपए। अब इन 36 करोड़ को 60 महीने से डिवाइड करो तो मंथली EMI 60 लाख रुपए बनेगी। फाइनेंस रूल के हिसाब से EMI आपके मंथली इनकम का 30% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। मतलब अगर हेलीकॉप्टर होना तो आपकी मंथली इनकम 2 करोड़ से ज्यादा होनी चाहिए। तो बोलो लोगे हेलीकॉप्टर? उस बंदे के साथ ये वीडियो जरूर शेयर कर दो जो उसको अफोर्ड कर सकते हो और मुझे फॉलो कर लो।